जाएगा, उसके लिए इसको नट खोल रहे हैं यहाँ पे। ये उसके बाद ये पीछे वाले को उसके नट खोले जा रहे हैं। ये अभी देखिए सारे अच्छे होते हैं। यूज़ में लगा रहे हैं, यूज़ का ही है। आगे वाला लगाया जा रहा है इसमें। ये इसमें टायर भी देखें अभी फिट हो चुका है। व्यूअर्स कैसे हैं आप लोग, मैं हूं जावेद से तो और आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर हूं एक और वीडियो के साथ। आज मैं मौजूद हूं रंचो लाइन सदर कराची में, और ये रंचो लाइन कराची की सबसे बड़ी होलसेल मार्केट है। यहाँ पे बाइक पार्ट्स के हवाले से यहाँ पे बहुत सारे पार्ट्स मिल जाते हैं। हर किस्म के पार्ट्स यूज़ में भी मिलते हैं और न्यू भी मिलते हैं। आज हम रिव्यू करेंगे कि अगर बाइक की चेन ख़राब हो जाती है तो उसको किस तरह चेंज किया जाता है। प्रॉपर हम इस पर वीडियो बनाएंगे, रिव्यू करेंगे किस तरह इसको खोला जाता है और किस तरह इसको चेंज किया जाता है। तो आए वीडियो स्टार्ट। ये अभी इसके बाइक के नट खोले जा रहे हैं। देखें ये नट खोल रहे हैं बाइक के। ये यहाँ पे अभी इसको जो पुराना वाला चेन पॉकेट है उसको चेंज किया जाएगा, उसके लिए इसको नट खोल रहे हैं यहाँ पे। ये यहाँ पे यूज़ में भी चेन पॉकेट मिल जाते हैं, तो हम ये यूज़ वाला ही चेंज करवा रहे हैं। इसमें यूज़ वाला ही यहाँ पे मिल गया है और उसको वो पुराना ही है इस्तेमाल शुदा, वो यहाँ पे लगेगा। ये इसके लिए यहाँ से इसको पकड़ना पड़ता है नेट को, जाके वो जल्दी खुल जाए। अभी इसको नेट को बाहर निकाला जाता है। ये बाइक भी हमें पुरानी की है जो यहाँ पे खड़ी हुई, जिनके पास के लिए आई हुई थी। हम उसको स्टाफ को दिखाने के लिए ये करवा रहे हैं। ये अभी देखिए आगे से हाँ गेट लगता है तो आगे से वो हो जाती है, स्लिप हो जाती है चेन जो है ना। तो यही पकड़ता है ना, यही खींचता है। मेरे सारे अच्छे होते हैं। इस साइड से अभी खुल चुका है। आगे से ये अभी टायर निकल चुका है। ये अभी देखें ये निकाले जा चुके हैं इसके नट, और अभी इसको ये निकाला जाएगा। ये
इसमें लगाया जा रहा है। ये भी यूज़ में ही हमने यहाँ से यूज़ में ही लगा रहे हैं, ये यूज़ का ही है, उससे कंडीशन इसकी थोड़ी अच्छी है। तो हमारा मकसद ये था कि सिर्फ आप लोगों को दिखाया जाए कि किस तरह चेंज किया जाता है। अभी इसके नट लगाए जा रहे हैं। ये नट टाइट किया जा रहा है इसका। अभी इसके नट टाइट किए जा रहे हैं। लगाया जा रहा है इसके लिए। बहुत हमारा आगे वाला लगाया जा रहा है इसमें। दस की काम नहीं होता। अभी इसके नट टाइट किए जा रहे हैं। मैंने अपने पास से डाल दिया आपने, ये वरना 100 रुपये की आती है। देखें ये अभी चेन पॉकेट लग चुका है। अभी ये रबड़ जो इसमें निकलती हैं, ये दूसरी डाली आ रही है रबड़ें।
ये देख सकते हैं ये चेन लग चुकी है। ये देखें ये चेन फिट हो चुकी है ये दूसरी वाली। अभी ये टायर को लगाने के लिए पैकिंग की जा रही है इसकी। ये इसमें टायर भी देखें अभी फिट हो चुका है।